कभी तुमने आसमान की तरफ देखा है, वहाँ जहाँ परिंदे आज़ाद उड़ते हैं, बादलों में गुम हो जाते हैं। इंसान हमेशा से इन परिंदों को देखकर सोचता रहा, काश हम भी उड़ सकते हैं। मगर ये ख्वाब सदियों तक सिर्फ ख्वाब ही रहा। यहाँ तक कि एक दिन दो भाइयों ने फैसला किया, ख्वाब देखना काफ़ी नहीं,